ये मुर्गी 1.5 साल तक जिंदा रही, वो भी बिना सिर के। दरअसल ये है माइक द चिकन, जिसका कोई सिर ही नहीं था। तो क्या हुआ कि माइक के मालिक जब उसे काट रहे थे तो उनकी कुल्हाड़ी जुगुलर वेन को मिस कर गई और चिकन का ब्रेन स्टेम बच गया। इस वजह से माइक लगभग 1.5 साल तक बिना सिर के जिंदा रहा। उसे सिरिंज की मदद से खाना दिया जाता था और उसके गले की सफाई भी की जाती थी ताकि वो सांस ले सके। माइक इतना खास बन गया था कि वो अपने मालिक के साथ टूर पर भी गया था, पर आखिरकार उसकी मौत हो ही गई क्योंकि मालिक ने उसके गले की सफाई करना भूल गए और वो दम घुटने की वजह से मर गया।